ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العزت کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا رب ہیں اور اسی طرح اس کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام ہو۔ حمد و ثنا کے بعد میرے بھائیوں اور میری ماں بہنوں، آج ہم لوگ انشاءاللہ موت کی یاد اس عنوان کے تحت کچھ باتیں قرآن و سنت کی روشنی میں سنیں گے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ غور و فکر کرنے اور اچھی طرح بات کو سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کے بارے میں کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہے، چاہے وہ کسی بھی ملک کا رہنے والا ہو، کسی بھی شہر کا رہنے والا ہو، کسی بھی علاقے کا رہنے والا ہو، کسی بھی زبان کا بولنے والا ہو، عورت ہو، مرد ہو، غریب ہو، فقیر ہو، امیر ہو، کالا ہو، گورا ہو، ہر ایک اس بات پہ متفق ہے، اس بات میں دو رائے نہیں ہے، ہر ایک اسی ایک رائے پہ متفق ہے کہ وہ یہ جانتا ہے حقیقت کہ موت آنی ہے۔ بہت ساری چیزوں میں اختلاف ہو سکتا ہے، بلکہ ہر چیز میں اختلاف ہو سکتا ہے، دو بھائیوں میں اختلاف ہو سکتا ہے، بلکہ اللہ کے بارے میں لوگوں کے نزدیک کیا ہے اختلاف ہے، رسولوں کے بارے میں اختلاف ہے، ہر چیز کے بارے میں دنیا کے الگ الگ مذاہب میں اختلاف ہیں۔ لیکن ایک ہی مسئلہ ایسا ہے، کسی بھی مذہب کو ماننے والا کیوں نہ ہو، وہ اس بات کو مانتا ہے کہ ہاں بھائی موت تو آنا ہے، موت کے بارے میں کسی کو اختلاف نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی بات کو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ مطلب کیا ہے؟ جو بھی پیدا ہوا، جو بھی انسان ہے، اسے ایک نہ ایک دن مرنا ہے، چاہے وہ کسی بھی مقام، کسی بھی علاقے کا رہنے والا ہو، کیسا بھی مرتبہ رکھنے والا ہو، چاہے وہ بادشاہ ہو، چاہے وہ غریب فقیر کیوں نہ ہو، بلکہ کوئی ولی ہو، کوئی امام ہو، کوئی نبی ہو، ہر ایک کو موت آنا ہے، موت آئے گی۔ جو بھی اس دنیا میں پیدا ہوا وہ ایک نہ ایک دن مرنے والا ہے۔ جس کو موت نہیں آتی، جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے، وہ ہے صرف اللہ رب العزت کی ذات، اس کے علاوہ ہر ایک کو مرنا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 1 میں فرماتے ہیں اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون۔ ترجمہ کیا ہے اس آیت کا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگوں کا حساب کا وقت قریب ہے اور یہ لوگ ہیں کہ منہ موڑے جا رہے ہیں غفلت میں، غفلت میں پڑے ہوئے ہیں یہ لوگ، حالانکہ ان کے موت کا وقت قریب ہے۔
अल्लाह ताला इस आयत में जो हम लोगों को समझाते हैं इस अंदाज में, जैसा कि एक बाप अपने बेटे को समझाता है मिसाल के तौर पर, कि अगर बाप ने मेहनत किया, कोशिश की, पैसे उस पर खर्च किया बेटे के पढ़ाई पर, हर चीज पर, आज अगर एग्जाम करीब है, एक दो तीन या चार पांच दिन में उसके फाइनल एग्जाम्स है, उस वक्त अगर वो बच्चा, उस बाप का बेटा अगर खेल में लगा हुआ हो, अगर क्रिकेट में क्रिकेट खेलते हुए या दोस्तों के साथ घूमते हुए या फिर इसी तरह आईपीएल के क्रिकेट मैच देखते हुए सुबह शाम गुजार रहा हो, हालांकि उसके एग्जाम का वक्त करीब है, उसका इम्तिहान करीब है, उस वक्त बाप उसके बेटे को बुलाकर एक दर्द भरी अंदाज में समझाते हुए कहता है, बेटा 10 साल मैंने मेहनत किया, बेटा 15 साल मैंने मेहनत किया, तेरी पढ़ाई के लिए इतने दिनों से मैंने खर्च किया, सब कुछ है, अभी एग्जाम तेरा करीब है, रिजल्ट क्या है, तेरा इम्तिहान करीब है, तुझे पढ़ना है, तुझे अभी इस मेहनत का नतीजा निकलने का वक्त करीब है, तू इस वक्त अगर खेल में लगा हुआ है तो क्या होगा बेटा, एक दर्द भरे अंदाज में बाप अपने बच्चे को समझाता है, बेटा ये खेलने का वक्त नहीं है, तू गफलत में क्यों भाग रहा, तेरा इम्तिहान करीब है, तेरा एग्जाम करीब है। इसी तरह अल्लाह ताला इस आयत में समझा रहे हम लोगों को, आए लोगों तुम्हारे हिसाब का वक्त भी करीब है। कब करीब है? इसका मतलब हिसाब के वक्त से मुराद क्या कयामत का दिन ही है? नहीं मेरे भाइयों, कयामत के दिन तो हिसाब होना ही होना है, लेकिन उसके अलावा इंसान जब मरता है उसकी मौत से ही उसके लिए हिसाब शुरू, उसके लिए इम्तिहान शुरू, उसके लिए सवाल शुरू होते हैं। तो ये मौत बता के नहीं आती, ये मौत बोल के नहीं आती, तो ये मौत कभी भी आ सकती है, ये मौत जवानी में भी आ सकती है, ये मौत बुढ़ापे में भी आ सकती है। इसलिए गौर से सुनना मेरे भाइयों, इसलिए क्या है कि मौत को भूलो मत, इस मौत को भूलकर गफलत की जिंदगी मत गुजारो। ये मौत जब आती है अचानक आती है, ये मौत कॉल करके नहीं आती, तुम्हें इशारा दे के नहीं आती, तुम्हें मिस कॉल भी नहीं देती है, ये इशारा भी नहीं होता कि अभी आने वाली है। इंसान सुबह को निकलता है घर से कारोबार करने के लिए, दुकान को जाने के लिए, या कोई स्कूल और कॉलेज को जाने के लिए, या कोई सफर के लिए निकलता है, तो कोई किसी शादी के लिए निकला हुआ है, तो कोई कहीं पर, शाम को वो घर सही सलामत आएगा कोई इस बात की गारंटी नहीं दे सकता। मौत किसी को बता के नहीं आती मेरे भाइयों। इसलिए अल्लाह ताला समझाते हैं कि तुम गफलत की जिंदगी क्यों गुजार रहे हो, ऐ लोगों तुम गफलत में क्यों पड़े हुए हो, तुम्हारी मौत करीब है, तुम्हारा इम्तिहान करीब है, तुम्हारा एग्जाम करीब है, तो तुम क्यों गफलत की जिंदगी गुजार रहे हो, अल्लाह ताला समझाते हैं मेरे भाइयों इस आयत में। फिर इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लज्जतों को मिटाने वाली चीज मौत को कसरत से याद करो। तिर्मिजी की रिवायत है, ज्यादा से ज्यादा मौत को याद करो, बोल रहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये क्या है मौत? लज्जतों को मिटाएगी। लज्जतों का मतलब क्या है? हर इंसान की अलग लज्जतें हैं। अगर गुनाहगार है तो उसके लिए शराब पीने में लज्जत है, उसके लिए जिना करने में लज्जत है, उसके लिए सूद खाने में लज्जत है। अगर कोई ये गुनाह तो नहीं करता लेकिन कुछ जायज लज्जतें भी है, किसी को घर बनाने की ख्वाहिश, किसी को शादी करने की ख्वाहिश, किसी को क्या है जमीन खरीदने की ख्वाहिश, किसी को औलाद को देखने की ख्वाहिश, अभी देखो हर एक की ख्वाहिश होती है। तो बहरहाल ये मौत एक ऐसी चीज है इंसान को उसकी उस ख्वाहिश को पूरी करने से पहले पहले खत्म कर देती है। मिसाल के तौर पर एक आदमी बाहर 20 साल 15 साल 25 साल मेहनत करता है, घर के पास क्या है घर बनाता है, और उसकी ख्वाहिश होती है कि भाई अगला महीने घर जाऊंगा और वहां पर मेरा नया घर बना हुआ है उसकी ओपनिंग करूंगा, मेरे घर को आंखों से देखूंगा, मेरे मेहनत का नतीजा है। कोई बाप सोचता है कि बेटी की शादी है, बेटी की शादी के लिए तैयारियां किया, मेहनत किया, पैसे जमा किया और अच्छी तरह क्या है अच्छा रिश्ता देखा, उसकी तैयारी है तो शादी देखना है बेटी की, बेटे की शादी देखना है। किसी को उसको पैदा होने वाले बच्चे की ख्वाहिश है, अगला महीना क्या है भाई मेरे यहां औलाद होगी, उसको वो ख्वाहिश है। लेकिन ऐसे कितने लोगों को हम देखते हैं मेरे भाइयों, वो बाहर से आता नहीं, घर देखता नहीं, उससे पहले पहले उसकी मौत हो जाती है।
किसी को हार्ट अटैक के नाम पर मौत आ जाती है, किसी को एक्सीडेंट के नाम पर आ जाती है। कई ऐसे नए नए दुल्हन दुल्हा है जो कि शादी के लिए निकले, रास्ते में ही इंतकाल हो गया, एक्सीडेंट हो गया। ऐसे कितने लोगों को हम नहीं देखते मेरे भाइयों। इसलिए मौत किसी को बता के नहीं आती, तो उस मौत को हम क्यों भूल गए? हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये लज्जतों को मिटाने वाली चीज मौत है, मौत को ज्यादा से ज्यादा याद करो। हालांकि हमको मौत कभी याद ही नहीं रहती, हम मौत को इतना भुला दिए कि हमको मरना ही नहीं है, ऐसी हम गफलत की जिंदगी गुजार रहे हैं। मुझे बताओ मेरे भाइयों, जिस आदमी को मौत याद है वो फजर की नमाज छोड़ के आराम की नींद कैसे सो सकता है? एक नमाज की बात बोल रहा हूं मैं, अल्लाह के लिए गौर करना। जिसको मौत याद है वो शराब कैसे पी सकता है? जिसको मौत याद है वो जिना कैसे कर सकता है? आज नौजवानों की हालत कितनी बुरी सी बुरी, इधर मर्द नौजवान हो या औरतें हो, कितने लोग इस बेहयाई के कामों में मुलविस हैं। शादी से पहले भी हराम कारियां, शादी के बाद भी हराम कारियां। औरतें गैर मर्दों के साथ ताल्लुकात, मर्द है गैर औरतों के साथ ताल्लुकात, उसके साथ मिलते हैं, उसके साथ जिना करते हैं, बदकारी करते हैं, हराम रिश्ते रखते हैं। मुझे बताओ मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए गौर करना, जिसको मौत याद है वो कभी जिना कर सकता है? जिसको मौत याद है वो शराब पी सकता है? जिसको मौत याद है वो नमाज छोड़ के सो सकता है? अरे कैसे सो सकता है भाई? अगर मौत याद है वो सोचेगा, मैं अगर शराब पीते पीते मौत आ सकती है, मौत का फरिश्ता आ सकता है, अगर शराब की हालत में मेरी मौत आई तो फिर कैसे मौत मरूंगा मैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जब कोई जानी जिना करता है, शराबी शराब पीता है, उस वक्त अल्लाह उसके ईमान को खींच लेता है। उस हालत में अगर उसकी मौत आए तो वो ईमान की हालत में मरा ही नहीं। अल्लाह के लिए गौर करना, हम मौत को भुला दिए जिसकी वजह से आज हम नमाजें छोड़ते हैं, मौत को भुला दिए हराम कारियां करते हैं, गुनाह करते हैं। जिसको मौत याद रहती उसकी एक दो चार नहीं, एक भी फजर की नमाज नहीं छूट सकती। अल्लाह के लिए गौर करना, एक भी नहीं छूट सकती। हम मौत को ही भुला दिए जिसकी वजह से गुनाह करते हुए हमको तकलीफ भी नहीं होती, गुनाह करते हुए गुनाह ही नहीं समझते हम। हमारे ऊपर नमाज का छोड़ना जैसे नाक पे मक्खी बैठी तो तकलीफ नहीं होती, वैसा उड़ा देते। अरे ये किस नमाज ना भाई छोड़ दिए क्या होता? अल्लाह के लिए गौर करना, ये ईमान की अलामत नहीं है मेरे भाइयों, ये ईमान की अलामत नहीं हो सकती। अल्लाह के लिए गौर करना, जिसको गुनाह भी करता हो और उस गुनाह का उसको एहसास भी ना हो, शराब भी पीता हो शराब पीने का एहसास भी ना हो कि ये गलत है, नमाज भी छोड़ता हो नमाज छोड़ने ये गलती है उसको उस चीज का ख्याल भी ना रहता हो, सूद भी खाता हो सूद खाते हुए उसको गलती भी ना समझे, तो फिर वो ईमान वाला है ही नहीं। अल्लाह के लिए गौर करना, अल्लाह के लिए गौर करना। तो बहरहाल देखिए, तो ये मौत बता के नहीं आती, इसलिए मौत को ज्यादा से ज्यादा याद रखने की जरूरत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, खबरों की जियारत करो जिसकी वजह से क्या है, तुम्हें अपनी आखिरत याद आती है। ये खबरों की जियारत करने का मतलब क्या है, दरगाहों के पास जाना नहीं होता, जियारतां करना वहां पर जाके खाने पकवाने फूल चढ़ाना नहीं होता, खबरों को देखना। जियारत का मतलब क्या है, देखना। कौन सी खबर, जिस खबर पे लाइटिंग लगा हुआ हो, जिस खबर पे उर्स होता हो मेले होते हो, वो खबर नहीं, हमारे गांव का कब्रिस्तान जहां पर कोई इंतकाल होता है तो जहां पर हम उसे दफन करते हैं, उस कब्रिस्तान को जाओ बोले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्यों जाओ, जाके कभी देखो तो तुम्हें अपनी मौत याद आती है, तुमको अपनी आखिरत याद आती है। अय अल्लाह आज मेरा रिश्तेदार इस कब्रिस्तान में सो रहा है, अय अल्लाह मेरा पड़ोसी मेरा दोस्त आज इस कब्रिस्तान में सो रहा है, अल्लाह मैं भी एक ना एक दिन यहां पर सोऊंगा, मुझे भी मेरे रिश्तेदार लाके यहां पर सुलाएंगे, मेरी भी एक दिन यहां पर जगह है। जब उस खबर को देखेगा उसे डर पैदा होगा, उसको आखिरत याद आती, उसे नेकी करने में आसानी होती, उसके लिए बुराई करना मुश्किल होता। इसलिए खबरों को देखने का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, जाओ कब्रिस्तान को देखो, वहां पर जाके गौर करो क्या हालत है। अल्लाह के लिए गौर करना मेरे भाइयों। इसी तरह हम क्या है, दुनिया के बारे में तो बहुत दूर दूर की सोच सोचते हैं, हमारी प्लानिंग बहुत ज्यादा है दुनिया के बारे में, अगले 100 साल क्या करने वाले हैं, हर एक जवाब देता कि हाँ भाई आने वाले 100 साल अगर अल्लाह ने मुझे जिंदगी दी है तो ये करूंगा ये करूंगा ये करूंगा, सब कुछ है हमारे पास प्लानिंग।
पहले पढ़ाई, बाद में कमाई, बाद में घर, बाद में शादी, शादी के बाद बच्चे, बच्चों के बाद बच्चे, फिर उनके पोते, नवासे, उनकी शादियां, सब कुछ प्लानिंग है मेरे भाइयों। एक सेकंड की गारंटी नहीं है, मौत का फरिश्ता आया तो इस दुनिया को छोड़कर अगली दुनिया में चले जाते, इस घर को छोड़कर दूसरे घर में जाते, उस घर के लिए क्या तैयारी है। इस दुनिया में 100 साल की प्लानिंग करने वालों, एक सेकंड की देरी है, अगर तुम खबर में चले गए, हम खबर में चले गए, तो फिर उस खबर की जिंदगी के लिए कोई प्लानिंग है हमारी? अगले साल की तो बहुत प्लानिंग होंगी हमारे पास, लेकिन उस खबर की जिंदगी की क्या प्लानिंग करके रखे, क्या तैयारी करके रखे? इसीलिए गौर करना मेरे भाइयों, हम क्या समझते हैं कि हम तो बूढ़े होने के बाद मरेंगे ना भाई। हर एक का ख्याल क्या होता, बूढ़ा भी ये सोचता कि नहीं भाई और बूढ़ा होने के बाद मरूंगा, जवान तो सोचता है कि अभी तो जवानी के दिन है, अभी तो अय्याशी के दिन है, अभी तो एंजॉय करने के दिन है, अभी तो डीजे के सामने नाचने के दिन है, अभी तो शराब पी के पार्टियां मनाने के दिन है, अभी तो अफेयर करने के दिन है, अभी तो क्या है, हाँ, गेम खेलने की, क्रिकेट खेलने, नाचने कूदने, वक्त को टाइम पास करने के दिन है हमारे, अब नहीं करेंगे तो कब करेंगे। मौत तो वो बहुत दिनों के बाद आने वाली चीज है ना, इसलिए अभी हमारे जिंदगी को एंजॉय करेंगे मेरे भाइयों। कभी किसी कब्रिस्तान पे बोर्ड देखे क्या आप, कि यहां सिर्फ बूढ़ों को दफनाया जाता, ये बूढ़ों का कब्रिस्तान है, कभी देखे नहीं मेरे भाइयों। क्यों? क्योंकि कब्रिस्तान बूढ़ों का नहीं होता, कब्रिस्तान में सिर्फ बूढ़ों को ही नहीं दफनाया जाता, कब्रिस्तान में बच्चों को भी दफनाया जाता है, कब्रिस्तान में नौजवानों को भी दफनाया जाता है, क्योंकि कब्रिस्तान में मौत जो आती है असल में इंसान को, वो मौत सिर्फ बूढ़ों को नहीं आती, इसलिए भूल गए सहाबा की जिंदगियां, भूल गए, इसलिए दुनिया की लज्जतों में पड़े हुए है। कौन है मालूम है? उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु, उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु कौन है मालूम है? अल्लाह के लिए गौर करना, पूरी कायनात में किसी आदमी को ये एजाज हासिल नहीं हुआ, जो सिर्फ एक इंसान है, एक सहाबी है, जो उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनको ही ये एजाज हासिल हुआ। वो क्या है मालूम है? वो है किसी नबी के दो बेटियों से शादी करने का एजाज सिर्फ उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को हासिल है। आज तक कोई ऐसा नहीं है पूरी कायनात में नबी के दो बेटियों से किसी एक ने शादी किया हो, कोई नहीं है सिवाय उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के। हमारे आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कायनात के इमाम रहमतुल्लिल आलमीन, उस नबी के दो बेटियों से निकाह हुआ उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का। एक का इंतकाल हुआ तो दोबारा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी बेटी को दिया, जब वो दूसरी बेटी का भी इंतकाल हुआ तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अय उस्मान, अगर मेरी तीसरी बेटी होती तो वो भी तुझे दे देता। एक ही मजलिस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को जन्नत की गारंटी देते। जब माल की जरूरत पड़ी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगा, कौन है अब गजवे तबुक के मौके पर 100 ऊंट देने वाला? उस्मान रजी अल्लाह तआला ने कहा, अल्लाह के रसूल, मेरी तरफ से 100 ऊंट। फिर मांगे तो कहा, मेरी तरफ से 100 ऊंट। फिर मांगे तो कहा, मेरी तरफ से 9 मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सवाल, 9 मरतबा 100-100 ऊंट अल्लाह के राह में खर्च करने वाले उस्मान रजी अल्लाह तआला ने। उस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अय उस्मान बस करो, अय उस्मान बस करो, अय उस्मान बस करो, आज के बाद उस्मान तुम कुछ भी करो फिर भी तुम्हारे लिए जन्नत है। इतनी बड़ी फजीलत है उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की, जन्नत की गारंटी मिली नबी की जुबान से, जन्नत की गारंटी मिली, उस्मान बस करो बस करो, आज के बाद तुम कुछ भी अमल करो फिर भी जन्नत है। लेकिन वो उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का डर देखिए, वो बेफिक्र होकर जिंदगी नहीं गुजारे, वो मौत को भूल के जिंदगी नहीं गुजारे। जन्नत की सर्टिफिकेट मिलने के बाद भी हालत यह थी, जब कभी कब्रिस्तान से गुजरते, किसी खबर को देखते, वहां पर रुककर जारो कतार रोते, इतना रोते कि उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की दाढ़ी भीग जाती थी, दाढ़ी भीग जाती थी। क्यों रोते थे भाई? जन्नत का सर्टिफिकेट मिला था ना, क्या कभी हमको भी रोना आया? क्या कभी हमको भी जन्नत की सर्टिफिकेट किसी ने दिया फिर भी हम नहीं रोते? वजह क्या है? क्या हमारे अमल उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से ज्यादा है?
उस्मान रजी अल्लाह तआला अनु से सवाल करने वाला सवाल करता है, आए उस्मान तुम इतना ज्यादा क्यों रोते हो, जन्नत की याद में कभी इतना ज्यादा नहीं रोते, जहन्नुम की याद में कभी इतना ज्यादा रोते नहीं, लेकिन खबर को देखकर इतना ज्यादा क्यों रोते हो। उस वक्त उस्मान रजी अल्लाह तआला अनु ने कहा, ए लोगो याद रखो ये खबर ऐसी चीज है, ये आखिरत के मंजिलों में पहली मंजिल है, जो यहाँ कामयाब हो गया, जो यहाँ पास हो गया, उसके लिए आने वाले पूरी मंजिलें पास हो सकता है, कामयाब हो सकता है, लेकिन जो पहले ही मंजिल में फेल हो गया उसके लिए बहुत मुश्किल है, उसके लिए बहुत मुश्किल है। इसलिए मैं जब भी खबर को देखता हूं, कब्रिस्तान को देखता हूं, रोना आता है। अल्लाह के लिए गौर करना मेरे भाइयों, ये तो उस्मान रजी अल्लाह तआला अनु थे। फिर इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, क्या आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती है, मैं समझती थी कि सिर्फ मौत की सख्ती, मौत के वक्त रूह कब्ज करने की जो तकलीफ होती है वो सिर्फ बुरे लोगों को ही होती है, ये मैंने पहले समझा था, लेकिन जब मेरे नबी कौन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा हमारी माँ, उनके शोहर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका आखिरी वक्त था, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल से पहले का वाकया है, आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के गोद में सर रख कर लेटे हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 6-7 दिन मुसलसल बीमारी थी, बीमारी बढ़ रही थी, जिस दिन आखिरी वक्त आया उस दिन कहती हैं आयशा रजी अल्लाह अलाना, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे गोद में सर रख के लेटे हुए थे, और इतनी बीमार थी, इतनी बीमारी, इतनी बुखार थी कि वो अपनी जुबान से कोई बात बोल भी नहीं सकते थे, अपने हाथों से कोई चीज ले नहीं सकते थे, इतने कमजोर हो गए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर कह रहे थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ आयशा मौत के लिए बड़ी सख्तियां हैं, ऐ आयशा मौत के लिए बड़ी सख्तियां हैं, मौत की तकलीफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हो रही थी। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल रहे थे, आयशा आयशा बड़ी तकलीफ है मौत के लिए, आयशा मुझे इस वक्त ऐसा महसूस हो रहा है जैसे एक यहूदी औरत मुझे जहर का खाना खिलाई थी, उस जहर की वजह से आज मुझे तकलीफ हो रही है, ऐसा लग रहा है मेरा कलीजा फट रहा है। बेटी फातिमा आई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी आई, आकर देखती है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत क्या है, अब्बू की हालत क्या है, अब्बा को उस तड़पते हुए तकलीफ में देखती है, कहती है अब्बा जान आपको इतनी ज्यादा तकलीफ हो रही है, आपको मुश्किल हो रही है, आंखों से आंसू आते हैं, बेटी रोती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारे से बुलाते हैं, कैसे, जब कभी भी वो बेटी घर में आती थी ना, एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका ये था, मामूल ये था, बेटी से मोहब्बत ये थी, फातिमा जब भी घर में आती थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटी के माथे पर बोसा देते थे, बेटी के लिए चादर बिछाते थे, लेकिन आज वो नबी इतना कमजोर है, वो नबी इतनी तकलीफ में है, बेटी घर में आई लेकिन बेटी के लिए खड़ा नहीं हो सकते, बेटी के लिए बोसा नहीं दे सकते, खुद इशारा करके बुलाते हैं, बेटा करीब आ जाओ, बेटी की आंखों में आंसू देखने के बाद कहते हैं, जब बेटी करीब आती है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान में कुछ बातें बोलते हैं, वो बातें सुनकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा पहले रोती है, फिर बाद में दूसरी बात सुनकर हंस देती है, वो बातें क्या थी, बाद में सवाल करने पर मालूम हुआ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था बेटी फातिमा से, बेटा यह तकलीफ तेरे अब्बा के लिए आज आखिरी तकलीफ है, ये तकलीफ आखिरी तकलीफ है बेटा, आज के बाद तेरे बाप के लिए कोई तकलीफ नहीं होगी, और बेटा याद रखना कयामत के दिन सबसे पहले मुलाकात मेरी तुझसे होगी। ये बात सुनकर बेटी मुस्कुराने लगी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा। मेरे भाइयों ये मौत की तकलीफें हैं, जब मौत का फरिश्ता आता है तो ने नबी को छोड़ा, तो मेरे भाइयों हमारी क्या हैसियत, हम कभी याद करें हमारी मौत को, मेरे भाइयों महसूस करके देखना है, मेरे भाइयों तसव्वुर करके देखना कि जब मैं मर जाऊंगा, मेरी हर बहन ये सोचे कि जब मैं मर जाऊंगी, मेरा हर भाई ये सोचे कि जब मैं मर जाऊंगा मेरी हालत क्या होगी। मेरे भाइयों कभी ये ख्याल आया, कभी ये ख्याल आया कि जब मैं मर जाऊंगा तो मेरे पास क्या होगा। मेरे भाइयों जब मैं मर जाऊंगा तो लोग दो
दो मिनट में मेरा नाम भूल जाएंगे, दो मिनट में मेरा नाम भूल जाएंगे। अगर किसी का एक्सीडेंट हो गया, किसी को अचानक हार्ट अटैक आ गया, अगर इमरजेंसी में उसको लेकर चले गए, अगर सगा बेटा भी है, माँ हॉस्पिटल में है, बाप हॉस्पिटल में है, भाई हॉस्पिटल में है, पूछने वाला क्या पूछता, मेरे अब्बा क्या हालत में है, मेरी अम्मी की कैफियत क्या है, मेरे भाई की तकलीफ कैसी है, डॉक्टर ने क्या बोला, अब्बा कैसे हैं, अम्मी कैसे हैं, भाई कैसे हैं, पूछने वाला अगर पांच मिनट में उसको यह जवाब मिले कि नहीं उनका तो इंतकाल हो गया है, वो तो मर गए हैं, तो अब बेटा यह नहीं बोलता कि मेरे अम्मी को कब घर को लेके आते, बेटा यह नहीं बोलता कि मेरे अब्बा को घर कब घर को लेके आ रहे, भाई यह नहीं बोलता कि मेरे भाई को कब घर को लेके आ रहे। कितनी भी मोहब्बत करने वाला क्यों ना हो, वो बोलता कि डेड बॉडी कब ला रहे, लाश को कब ला रहे। अभी तक अम्मी अब्बा बोलने वाला अम्मी अब्बा बोलना भूल जाएगा, दोस्त है तो हमारा नाम लेना भूल जाएगा। मेरे भाइयों, ये दुनिया की मोहब्बत है जिसकी वजह से आज हम अल्लाह को नाराज करते हैं, इन लोगों की वजह से हम अल्लाह के हराम करदा चीजों को हम लोग अमल करते हैं। अल्लाह के लिए गौर करना, क्या होगा जब मैं मर जाऊंगा, अपने आप से सवाल करना, जब मैं मर जाऊंगा क्या होगा, जब मेरी लाश को घर में लाया जाएगा उस वक्त क्या होगा। वो बच्चे जो सुबह शाम मुझसे मोहब्बत करने वाले, मुझसे प्यार करने वाले, अब्बा अब्बा बोल के घर में आने वाले, जिनको मैं उठा लेता था, मोहब्बत करता था, जिनके लिए मेहनत करता था, जिनको बोसा देता था, जिनको आंखों की ठंडक समझता था, मेरे भाइयों, वो बच्चे आज मेरे करीब आने से डरेंगे। जिस दिन मैं मर जाऊंगा, मेरे पोते मेरे करीब नहीं आते, मेरे नवासे मेरे करीब नहीं आते, मेरा सगा बेटा मेरे करीब नहीं आता, वो तो डरता हुआ होता है। बीवी खड़ी है, बीवी करीब नहीं आती, और बेटा करीब है, बेटा करीब नहीं आता, रिश्तेदार दोस्त सब लोग देखेंगे लेकिन दूर से देखेंगे, करीब कोई नहीं आता। अल्लाह के लिए गौर करना, हर रोने वाला ये सोच के रोएगा कि मेरा क्या हाल होगा, अब मेरा शोहर का इंतकाल हो गया है, अब मेरी जिंदगी कैसे गुजरेगी, ये सोच के बीवी रोती है। बेटा भी रोता है तो मेरे अब्बा जितने दिन जिंदा थे मेरे लिए कितनी आसानियां थी, अब अब्बा मर गए मेरा क्या होगा, अपने बारे में सोच के रोता लेकिन मरे हुए उस मैयत के बारे में सोच के कोई नहीं रोता कि अब मेरे अब्बा मर गए तो फिर उनका क्या होता होगा खबर में, ये सोच के कोई नहीं रोता। मेरे भाइयों, जिस दिन मौत आएगी कितना भी बड़ा ताकतवर क्यों ना हो, कितना भी बड़ा पहलवान किस्म का आदमी क्यों ना हो, वो अपने हाथों से एक गिलास पानी उठाकर नहीं पी सकता, इतना कमजोर कि वो लेटा हुआ है, बीवी बच्चों को समझा नहीं सकता कि मत रो, वो समझा भी नहीं सकता, आंखों के सामने सब लोग है, रो रहे हैं, सिर्फ दुआएं कर रहे हैं। करोड़पति भी क्यों ना हो, अगर डॉक्टरों से बोले कि मैं करोड़ रुपए दूंगा, मेरे भाई को बचा लेना, मेरे बच्चे को बचा लेना, डॉक्टर भी बोलेगा करोड़पति है तू, तेरे पैसे तेरे जेब में रख, मैं अपनी कोशिश करूंगा, उसके बाद सिर्फ अल्लाह के हाथ में है ये जिंदा रहेगा या मरेगा। मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए गौर करना, जिस दिन मैं मर जाऊंगा मेरी औलाद मेरे घर वाले मुझे बेडरूम में सोने नहीं देते, जिस दिन मैं मर जाऊंगा एक रात मेरे साथ कमरे में अकेले गुजारने के लिए कोई तैयार नहीं होगा, अल्लाह के लिए गौर करना। जितने दिन जिंदा है उतने ही दिन हमारे ये रिश्ते ये मोहब्बतें, जिस दिन मर जाएंगे सगे बेटे कहेंगे सबसे पहले निकालो बाहर। अल्लाह के लिए गौर करना, इतना कमजोर कि मेरे कपड़े भी मैं खुद नहीं उतार सकता, जिस दिन मैं मर जाऊंगा लोग मेरे कपड़े उतारेंगे, इतना कमजोर हो जाऊंगा उस दिन मैं अपना गुस्ल नहीं ले सकता, पानी नहीं नहा सकता, दूसरे लोग मुझे पानी नहलाएंगे। कोई क्या है, कफन की तैयारी कर रहा है, तो कोई खबर की तैयारी कर रहा है, तो कोई लेके जाने की बात करता है लेकिन कोई रखने की बात नहीं करता, कोई घर में रखने की बात नहीं करता। बच्चों के लिए क्या है, 10-10, 20-20, 50-50 एकड़ भी जमीन तुम खरीद के रखो, कोई बेटा ये नहीं बोलता अब्बा की याद के लिए मैं मेरे घर में खबर बना के रखूंगा, कोई ये नहीं बोलता।
मेरे भाइयों हर एक लेके जाने की कोशिश करता है। अल्लाह के लिए गौर करना, ये मौत की हकीकत है, ये मौत की याद है मेरे भाइयों। इस मौत को याद करो तब जाके हमारे लिए इस जिंदगी में नेकियां करना आसान है। अब जिस दिन मुझे उठा के ले जाएंगे क्या हाल होगा उस दिन मेरे भाइयों, तसव्वुर करके देखना। जिस दिन मुझे उठाकर ले जाएंगे हर एक मुझे गांव के बाहर पहुंचाने की कोशिश करता है। जिस दिन मुझे कब्रिस्तान में पहुंचाएंगे उस दिन मेरी क्या हालत होगी। जिस दिन मुझे अकेला कब्र में लिटाएंगे उस दिन मेरी क्या हालत होगी। और मुझे लिटाने के बाद सबसे पहले मेरे चेहरे पे मिट्टी डालने वाला कोई मेरा दुश्मन नहीं होगा। दुश्मन मिट्टी नहीं डालता, मेरे चेहरे पे मिट्टी डालने वाला मेरा बेटा होगा, मेरा भाई होगा, मेरा बाप होगा। जो दुनिया में मुझसे मोहब्बत करता था वही आज मेरे चेहरे पे मिट्टी डाल के वापस आ रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब मैयत को दफन करके लोग वापस जाएंगे उस दिन वापस जाने वालों की कदमों की आवाज को अल्लाह ताला सुनाता, उस मैयत को सुनाता। क्यों सुनाता? देख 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 तो दुनिया में किसकी मोहब्बत के खातिर किन लोगों के लिए दुनिया में क्या क्या अमल करके आया, वो तुझे छोड़ के जा रहे हैं देख, वो तुझे छोड़ के जा रहे हैं देख। तू अब उनको पुकार के तो बोल, तू उनको चिल्ला के तो बोल, तू पुकार के बुला तो सही, क्या कोई तुम्हारी पुकार सुनेगा? मौत का फरिश्ता ही जब आएगा ना उस वक्त से तुम्हारा पुकारना बंद हो जाएगा। जिस दिन मौत का फरिश्ता आएगा उसी दिन से अब हमारी कुछ भी नहीं चल सकती मेरे भाइयों। अल्लाह के लिए गौर करना, मौत के फरिश्ते को आने से पहले उसको देखने से पहले ही हमारी मर्जी चल सकती। अगर मौत के फरिश्ते को देख लिए तो अब हमारी मर्जी नहीं चलेगी। मौत के फरिश्ते को देखने के बाद अगर कोई दूध पिलाने वाली माँ भी ये बोलेंगी ना, अय अल्लाह मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, अय अल्लाह मैं दूध पिलाने वाली माँ हूँ, अल्लाह मुझे छोड़ दे, फरिश्ते नहीं छोड़ने वाले। अल्लाह मेरे बच्चों की शादियां नहीं हुई, अल्लाह मैं उनकी शादियां करके आऊंगा, फरिश्ता नहीं छोड़ने वाला। सूरह मोमिनून में इसी को अल्लाह ताला फरमाते हैं हत्ता इज़ा जा अहदहुमुल मौत क़ाला रब्बि इरजिऊन लअल्ली अअमलु सालिहा। उस दिन मौत के फरिश्तों को देखने के बाद कोई पुकारे अल्लाह मुझे वापस भेज दे, मैं अच्छे अमल करके आऊंगा, वापस भेजने वाला कोई नहीं होगा, कल्ला हरगिज नहीं। मेरे भाइयों क्या होगा उस दिन? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अबू दाऊद में और बहुत सारी हदीस की किताबों में ये रिवायतें मौजूद है, जब मौत का फरिश्ता बुरे लोगों की रूह कब्ज करने के लिए आता है, मुशरिकों काफिरों और गुनाहगारों की रूह कब्ज करने के लिए आता है, वो काले सिया रंग के फरिश्ते आते हैं। आने के बाद जब उसकी रूह कब्ज करने के लिए बैठते हैं, अगर वो गुनाहगार रूह है तो वो डर जाती है, वो क्या है जिस्म के अंदर घुस जाती है, वो बाहर आना नहीं चाहती, लेकिन फरिश्ते उसे जबरदस्ती खींचते हैं। उस खींचने की कैफियत कैसी होती है? जैसे किसी कांटेदार दरख्त पर, बेर के झाड़ पर अगर कोई कॉटन का कपड़ा डालकर, चादर डालकर उसे खींचो, कितनी मुश्किल से वो चादर को हम निकाल सकते हैं। उससे भी ज्यादा तकलीफ मौत के फरिश्ते जिस्म के अंदर घुसकर अगर कोई कांटेदार लोहे की सलाख लेके रग रग पे उसको पकड़ के खींचने पर जो तकलीफ होती है वो होती है। अल्लाह के लिए गौर करना, कभी याद करें इस मौत की तकलीफ को, कभी याद आई ये तकलीफ? जिस दिन वो मौत का फरिश्ता मेरे पास आएगा मुझे ये तकलीफ होगी, कभी याद है? अगर याद है तो नमाज कैसे छूट सकती है? अगर याद है तो गुनाह कैसे कर सकते हैं? मेरे भाइयों हम भूल गए मौत को, हम भूल गए हकीकत में मौत को। अल्लाह के लिए गौर करना, अगर उसी बुरे आदमी के रूह को फरिश्ते लेकर जाएंगे, पहले ही आसमान से अल्लाह ताला की आवाज फैसला होगा कि उसे वहीं पर पटक दो, उसे आसमान के दरवाजे खोले नहीं जाते, उसे वहीं से पटक दिया जाता है। अगर वही नेक आदमी की रूह होती है, फरिश्ते आते हैं सलाम करते हैं, वो खुशी से बाहर निकल के आती है, उसको फिर जन्नत से लाए हुए क्या है खुशबूदार कपड़ों में उसको सातों आसमानों पर लेके जाया जाता है। उस नेक रूह को अल्लाह ताला कहते हैं इसको नेक लोगों की किताब में इसका नाम लिख दो, फिर वो आराम से लेके आके उसको उसी खबर के गड्ढे में सुला देते हैं। मेरे भाइयों अल्लाह के
लिए गौर करना, ये खबर की पहली रात कैसी होती है इसको भी कभी याद रखना, इसको भी कभी महसूस करके देखना मेरे भाइयों। जिस दिन मैं मर गया, जिस दिन मेरे रिश्तेदार मुझे दफन करके आ गए, उस दिन मेरी पहली रात कैसी गुजरती होगी कभी तसव्वुर करके देखना। कभी उस कब्रिस्तान के पास जाके याद करना, अगर यहां से याद नहीं आ रहा तो मेरे भाइयों, कभी उस कब्रिस्तान में जाके तसव्वुर करके सोचते हुए वहां पर बैठो, कभी फिक्र करो किसी खबर को देखते हुए। आज मैंने यहां पर मेरे दोस्त को दफन किया है, आज मेरे पड़ोसी को मैंने दफन किया है, कल मुझे भी कोई लाके यहीं पर दफन करेगा, जो कि वीरान जगह है, जो कि अंधेरी जगह है, जहां पर कोई बात करने वाला नहीं होगा, जहां पर कोई लाइटिंग नहीं होगी, कोई रोशनी नहीं होगी, मुझे अकेले दफना कर लोग वापस आएंगे, पहली रात मेरी उस खबर में कैसी गुजरती होगी कभी सोचा है? मेरे भाइयों, जिस दिन मुझे दफन करके आएंगे वो खबर तो कीड़ों मकोड़ों का घर है, वो खबर तो क्या है, सांपों और बिच्छुओं का घर है, वो खबर मिट्टी का घर है। उस घर में मेरी पहली रात कैसी गुजरती होगी? क्या उस दिन मुझे डर नहीं होगा? क्या उस दिन मुझे कोई बात कराने वाला होगा? कोई क्या कोई मुझे उस दिन तसल्ली देने वाला होगा? मैं उस दिन क्या करूंगा? उस दिन मेरे पास मोबाइल भी तो नहीं होगा ना, गेम खेलते हुए टाइम पास कर दूं, मेरे पास टीवी भी तो नहीं होगी ना, फिल्में देखते हुए जिंदगी गुजार दूं, मेरे पास तो क्या है, कोई लाइट भी लगा के नहीं चले गया। अरे वो खबर की जिंदगी, वो खबर का असली घर, जहां पर तो क्या है, दुनिया में बगैर तकिए की नींद भी नहीं आती थी, लेकिन वहां पर कोई तकिया रखने वाला भी नहीं है, वहां पर कोई बिस्तर बिछाने वाला भी नहीं है। अगर मैं गुनाहगार हूं, अगर मैं क्या है बुरे काम करके मरा, तो वहां पर तो अंगार का बिस्तर, आग का बिछौना बिछाया जाएगा, वहां पर तो अंधे और बहरे फरिश्तों को मुसल्लत कर दिया जाएगा, कयामत के दिन तक वो फरिश्ता उसे अजाब देता रहेगा, मारता रहेगा अगर गुनाह करके गया। मेरे भाइयों, अगर नेकी करके हम गए, अगर अल्लाह की इबादत करके गए, अल्लाह को राजी करके गए, तो अल्लाह ताला जन्नत का बिस्तर बिछा देंगे, जन्नत की तरफ से खिड़की खोल देंगे, वहां से क्या है ठंडी ठंडी हवाएं आएंगी। लेकिन एक बात याद रखना, बड़ी अहम बात एक आप लोगों के सामने रखो, याद रखना, जिस दिन हम मरेंगे, जिस दिन हमको दफन किया जाएगा, दफन करके रिश्तेदार वापस पलटेंगे, फौरन दो फरिश्ते आएंगे खबर में, फौरन दो फरिश्ते आए जिनको मुनकर नकीर के नाम से हम सुनते हैं। मेरे भाइयों, वो फरिश्तों की कैफियत कैसी होगी? वो फरिश्ते काले चेहरे होंगे उनके, और उनकी आंखें नीली कलर की होंगी, और उनके दांत बैल के सींगों की तरह बड़े बड़े दांत होंगे, और उनकी आवाज बिजली की कड़क की तरह होगी। रात में हमने सुना, और रात में बल्कि बारिश जब भी होती है हम सुनते हैं, घर में अकेले बैठते हैं तब भी डर लगता है। मेरे भाइयों, घर में होते हैं तो बिजली पड़ती है, बिजली की आवाज सुनते हैं तो डर लगता है, कांपते हैं, लेकिन जिस दिन मैं सो जाऊंगा खबर में अकेला, मेरे रिश्तेदार मुझे छोड़ के चले गए, उस दिन ये फरिश्ते आए भयानक चेहरा लेकर, बड़े बड़े दांत लेकर, जमीन को उखाड़ते हुए, जमीन को खोदते हुए, जमीन के अंदर से ये फरिश्ते जब निकलेंगे, इतने भयानक चेहरे को देखने के बाद मेरी क्या हालत होती है? वो फरिश्ते उठाकर पूछेंगे कि मन रब का, तेरा रब कौन है? वो फरिश्ते पूछते हैं कि तेरा रब कौन है? क्या जवाब देंगे? हम समझते हैं कि हाँ भाई, हम दुनिया में याद कर लेंगे तो ठीक है, जवाब दे देंगे ना, हमको मालूम है मेरा रब अल्लाह है, बोल के आसानी के साथ बोल देंगे ना। तेरा नबी कौन है? हाँ मैं बोल दूंगा, मेरे नबी का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तेरा दीन क्या है? मेरा दीन इस्लाम है, बोल दूंगा। ये सोचते हैं ना, ये सोच गलत है मेरे भाइयों। अगर ऐसा सोचेंगे तो क्यों? उस दिन जुबान जवाब नहीं देती, उस दिन हम यहां दुनिया में रट्टा मारी हुई चीजें याद नहीं रहती, वहां पर जिंदगी जवाब देती है, वहां पर जिंदगी जवाब देती। अगर जिंदगी भर एक अल्लाह की इबादत करा, एक रब के सामने झुका, एक रब के लिए क्या है अपनी पेशानी झुकाया, एक ही अल्लाह पर भरोसा किया, एक ही अल्लाह से मांगा, एक ही अल्लाह के सामने रुकू और सजदे किया, अल्लाह के अलावा किसी न मुर्दे पर, न किसी जिंदे पर भरोसा किया, न किसी मुर्दे से जाके मांगा,
वो आदमी कहेगा कि मेरा रब अल्लाह है, वो कहेगा मेरा रब अल्लाह। अगर जिसने दुनिया में मुश्किल आई तो फलां बाबा, तकलीफ आए तो और एक बाबा, हाँ बीमारी आए तो कोई और वली बुजुर्ग बोल के गया, वो बोलेगा अरे मैं दुनिया में तो किस किस को रब मान के आया, मुझे क्या मालूम हकीकी रब कौन है। वो जवाब नहीं दे सकता मेरे भाइयों। दूसरा सवाल, तेरा नबी कौन, या हदीस के अल्फाज इस तरह है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तू क्या जानता है बता, इनको पहचानता है कि नहीं पहचानता। कौन जवाब देगा भाई? जवाब आसानी के साथ दे सकते हैं कि हाँ भाई मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहीं दे सकते, याद रखो ये सवाल का जवाब भी जिंदगी बताएगी। जिंदगी कैसे जिंदगी बताएगी? अगर जिंदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आइडियल माना होगा, नबी को नमूना माना होगा, नमाज भी नबी के, या हदीस के अल्फाज इस तरह है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तू क्या जानता है बता, इनको पहचानता है कि नहीं पहचानता। कौन जवाब देगा भाई? जवाब आसानी के साथ दे सकते हैं कि हाँ भाई मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहीं दे सकते, याद रखो ये सवाल का जवाब भी जिंदगी बताएगी। जिंदगी कैसे जिंदगी बताएगी? अगर जिंदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आइडियल माना होगा, नबी को नमूना माना होगा, नमाज भी नबी के तरीके पर, रोजा भी नबी के तरीके पर, जकात और हज भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर, घर में शादी भी करूंगा तो नबी के तरीके पर, कोई रस्म रिवाज भी होगा तो सिर्फ नबी के बतलाए हुए तरीके पर, रात को जागना भी अगर नबी के तरीके पर, दिन की नमाज और रोजा भी नबी के तरीके पर, मेरे सर के बाल भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर, मेरी चेहरे की खूबसूरती शक्ल भी मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर, मेरे मामिलात, मेरे अखलाक, मेरा उठना, मेरा बैठना, मेरे जिंदगी का हर लम्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए तरीके पर होगा, तो फिर मैं जवाब दे सकूंगा कि ये मेरे नबी है मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों, आज हमारे पास कितने बहाने, याद रखना मेरी माँ बहनों खासतौर से और मेरे नौजवान साथियों खासतौर से याद रखना, हमको आज सुन्नतों पे अमल करने के लिए शर्म आती है, छोटा कपड़ा टखनों से ऊपर पहनने के लिए शर्म आती है, चेहरे पे दाढ़ी रखने के लिए शर्म आती है। हम बोलते नहीं भाई नहीं रख सकते, जवान है, शर्म आती है। अरे जिस नबी के तरीके पर अगर शक्लो सूरत नहीं, जिस नबी की सुन्नत तुमको पसंद नहीं है, तो उस नबी का नाम खबर में कैसे ले सकते हो? तुम्हारे बेटे और बेटी की शादी में नबी का तरीका तुमको पसंद नहीं है, तो फिर उस खबर में नबी का नाम कैसे ले सकते हैं? किसके तरीके पर शादी करके आए? मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए गौर करना, यह बड़ा अहम मसला है। खबर में वही जवाब देगा जिसकी जिंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए तरीके पर, सुन्नतों पर अमल करके जिसने मरा हो। तीसरा, इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। कहाँ है इस्लाम? किस चीज में इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं? हर चीज में हमको गैरों का मजहब पसंद आता है, गैरों का तरीका पसंद आता है। किसी मसले में अंग्रेजों के तरीके पसंद आते हैं, किसी मसले में कुफारों मुशरिकों के तरीके पसंद आते हैं। रस्म छोड़ते हुए तकलीफ होती है, रस्मों रिवाजों का करते हुए गैर मुस्लिमों के तरीके पर अमल करते हुए खुशी होती, लेकिन इस्लाम के तरीके पर अमल करते हुए खुशी नहीं होती, तो फिर तुम इस्लाम का नाम ले ही नहीं सकते, खबर में ले ही नहीं सकते कि मेरा दीन इस्लाम है, क्योंकि मेरी जिंदगी इस्लाम के मुताबिक गुजरी नहीं। मेरे भाइयों, तो ये तीनों सवालों का जवाब वही दे सकता जो जिंदगी में अमल करके मरा हो। ये तीन सवालों का जिसने सही जवाब दिया उसके लिए चौथा सवाल है, लेकिन अगर कोई सही जवाब नहीं दिया, फौरन फेल। किस चीज में? हाँ हम सुनते थे दुनिया में रब अल्लाह है बोलकर, ये सेकंड कैटेगरी है। हाँ हम सुनते थे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है बोल के, हाँ हम सुनते थे, मतलब तहकीक नहीं किया, अमल नहीं किया, सिर्फ सुना, वो आदमी भी गया जहन्नुम में, खबर के अजाब में। लेकिन जो सही जवाब दिया उसके लिए चौथा सवाल, बड़ी अहम बात है मेरे भाइयों, याद रखना। चौथा सवाल क्या हो रहा? चौथा सवाल, फरिश्ते पूछते तुझे ये तीनों सवालों के जवाब कहां से मालूम हुए? कैसे मालूम हुए तुझे तीन सवालों के जवाब? क्या बोलेगा मैयत? क्या बोलती जवाब में? हाँ नहीं नहीं, हमारे मुल साहब सिखाए थे इसलिए मेरे को याद हो गया, कोई बोलता, कोई नहीं बोलता। मेरे इमाम साहब सिखाए थे,
मेरे पीर साहब सिखाए थे, मेरे बड़े सिखाए थे, मेरे अम्मी अब्बा सिखाए थे, इसलिए मुझे याद हुआ। नहीं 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 नहीं, कुरान और हदीस पे गौर करो, बड़े अहम नुक्ते मिलते हैं। वो तीन सवालों के सही जवाब देने वाला चौथे सवाल के जवाब में बोलता, मैं दुनिया में कुरान को पढ़ा, कुरान को समझा, कुरान की तस्दीक किया, कुरान पे ईमान लाया, इसलिए मुझे सही जवाब मिले। किसको मिले सही जवाब? कुरान पर ईमान रखना, कुरान को पढ़ना, कुरान को तस्दीक कर लेना, मान लेना, ये सही जवाब देगा। लेकिन सिर्फ मौलवियों की बातें सुनकर अपने आप को हक पर सीधे रास्ते पर समझने वाला कभी कभी जवाब नहीं दे सकता। कुरान का इल्म हो, कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ो, कुरान की बातें सुनो, कुरान और सुन्नत के दर्सों में बैठो, कुरान को समझेंगे, खबर में जवाब देंगे। कुरान नहीं समझे, सुनी सुनाई बातों पर अमल करे, खबर में कभी जवाब नहीं दे सकते मेरे भाइयों। अल्लाह के लिए गौर करना। तो फिर ये सिलसिला, अगर ये चारों सवाल भी हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह कयामत तक की सुबह तक, कयामत की सुबह तक वो आदमी आराम से सोया हुआ होगा, जन्नत के बिस्तर पर आराम से लेटा हुआ होगा। जिस दिन कयामत आएगी, जिस दिन अल्लाह ताला उठाएंगे, उसी दिन खबर से उठेगा। जब तक आराम की नींद है, अगर खबर के सवालों में फेल हो गया, उसके लिए फिर आराम की नींद नहीं है, खबर में आजाब ही आजाब है। एक आखिरी बात बता के अपनी बात को खत्म करूंगा मेरे भाइयों, ये भूल कभी अपने जहन में नहीं आने देना, ये ख्याल भी नहीं आने देना, ये वाकया सुना रहा हूं मैं आपको अल्लाह के लिए गौर करना। हम क्या समझते हैं, नहीं जी मौली साहब थोड़े बहुत तो नमाजें पढ़ ले रहे ना, थोड़े बहुत तो अच्छे काम कर ले रहे ना, थोड़े बहुत तो कर ले रहे ना, दूसरों के मुकाबले में हम तो थोड़े बहुत अच्छे हैं ना, क्या होता हम जवाब दे देते होंगे, हमको खबर का अजाब नहीं होता होगा, हम तो थोड़े बहुत तो दीनदार है ना, ये थोड़े बहुत नहीं चलेगा। क्यों? साद बिन माज, याद रख लो सहाबी का नाम, साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो। कौन है ये? अल्लाह अकबर, जिनके जनाजे में 70,000 फरिश्ते शरीक हुए थे। मेरे भाइयों इनकी फजीलत देखिए, 70,000 फरिश्ते साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो की जनाजे में, तो वो साहबी की फजीलत क्या थी? हट्टे खट्टे पहलवान किस्म के अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान साहबी थे। जब उनका इंतकाल हो गया तो 70,000 फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके जनाजे में चल रहे, ऐसा चल रहे थे जैसे बहुत ज्यादा भीड़ है, तो लोग क्या करते, देख समझ के कदम उठाते। उस तरह सहाबा सवाल करने लगे, अल्लाह के रसूल आप ऐसे क्यों चल रहे? तो अल्लाह के रसूल जवाब देते आए, सहाबा तुम नहीं देख रहे, मैं देख रहा हूं, 70,000 फरिश्ते तुम्हारे भाई के जनाजे को पकड़ के चल रहे हैं। अल्लाह अकबर, इतनी बड़ी फजीलत रखने वाले सहाबी, जब उनको दफन किया गया, जब उनको खबर में उतारा गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते हैं, इतनी लंबी दुआ करते हैं, इतनी अच्छी दुआ करते हैं उनके खबर के आजाब से नजात के लिए। अल्लाह अकबर, सहाबा ने बाद में पूछा, अल्लाह के रसूल ये तो साद बिन माज है, इनके जनाजे में 70,000 फरिश्ते हैं, तो फिर आप इनके लिए इतनी लंबी दुआ क्यों करें, इतनी ज्यादा दुआ क्यों करें? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अः लोगो याद रखो, ये साद बिन माज है, इनके लिए खबर एक मरतबा दबाई, इनको भी खबर एक मरतबा दबाई, इस एक मरतबा दबाने की वजह से फसली की हड्डियां एक दूसरे में घुस गई, ये सिर्फ बाल की तरह बारीक हो गए, तो मैंने दुआ किया तो अल्लाह ताला ने उस अजाब से उनको बचा लिया। ये साद बिन माज को भी अगर किसी को खबर के अजाब से बचना होता तो अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला साद बिन माज को रोकता, लेकिन साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हु को भी एक मर्तबा खबर का अजाब हुआ, तो उनके मुकाबले में हम क्या है, उनके मुकाबले में हमारे अमाल कैसे हैं, हम कैसे बर्दाश्त करेंगे उस खबर के अजाब को? अल्लाह के लिए गौर करना। इसलिए ये थोड़े अच्छे अमाल, थोड़े बुरे अमाल, थोड़े गलतियां, थोड़े नेकियां, थोड़ी नमाजें पढ़ लिए, थोड़े नमाजें छोड़ दिए, कुछ सुन्नतों पे अमल कर लिए, कुछ सुन्नतों को अमल नहीं करे, तो नहीं चलता मेरे भाइयों, नहीं चलता। जितने ज्यादा नेकियां करेंगे उतना ही अजाब से हम बच सकते हैं, वरना खबर का अजाब बड़ा खतरनाक है। उम्मीद करता हूं कि बातें समझ में आ गई होंगी। अल्लाह हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम सबको सीधे रास्ते पे कुरान और सुन्नत के मुताबिक चलने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम सबको मौत को याद रखने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह
हम सबको, अल्लाह हम सबको मौत के बाद की जिंदगी के लिए तैयारियां करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम सबको खबर के आजाब से महफूज रख। अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। वाखिरु दावाना अनिल हम्द।